पिछले साल Xiaomi ने Redmi Y1 लॉन्च किया जो Y सीरीज में नया था, जिसमें 16 मेगापिक्सल सेल्फी कैमरा और फ्रंट एलईडी फ्लैश था। अब Xiaomi Redmi Y2 लॉन्च करने के लिए तैयार है। ये फोन जून 7 Amazon में लॉन्च होने वाला है। मैं हूं सतीश और आप सैटस्टेक देख रहे हैं। Redmi Y2 बॉक्स लाल कलर में है। बॉक्स के ऊपर लिखा है Redmi Y2 और पीछे फोन का फीचर्स के बारे में बताया। चलो जल्दी से कवर को खोले और देखें बॉक्स के अंदर क्या क्या है। पहले फोन मिलता है, ये एक ग्रे कलर वेरिएंट और ये गोल्ड कलर के वेरिएंट में भी आता है। बाद में TPU कवर मिलता है और उसके बाद यूजर गाइड है। इसके बाद हमारे पास माइक्रो USB चार्जिंग केबल और पावर अडेप्टर। इसमें फास्ट चार्जिंग सपोर्ट नहीं है। और लास्ट में सिम इजेक्टर पिन मिला। बॉक्स में कोई ईयरफोन नहीं दिया गया, बस ये बॉक्स में है। अब फोन को विस्तार से देखें। Redmi Y2 में मिलता है 6 इंच HD+ IPS डिस्प्ले और 269 पिक्सल पर इंच और स्क्रीन टू बॉडी रेशियो है 74.5%। आगे 16 मेगापिक्सल AI फ्रंट कैमरा और LED फ्लैश है। फोन के ऊपर 3.5mm ऑडियो जैक और इंफ्रारेड सेंसर है। फोन के नीचे में एक लाउड स्पीकर और चार्जिंग स्लॉट है। फोन के लेफ्ट साइड में सिम स्लॉट है, जहां आप ड्यूअल सिम्स और एक SD कार्ड का उपयोग कर सकते हैं। SD कार्ड स्लॉट 256 GB तक सपोर्ट करता है। बैक साइड में AI इनेबल्ड ड्यूअल कैमरा सेटअप वर्टिकली रखा गया। प्राइमरी कैमरा में 12 मेगापिक्सल के साथ f2.2 अपर्चर है जो 1080p वीडियोस में रिकॉर्ड कर सकता है। सेकेंडरी कैमरा जिसमें 5 मेगापिक्सल है, ये 5 मेगापिक्सल बokeh इफेक्ट पिक्चर्स लेने में मदद करता है। कैमरास के बीच में एक सिंगल LED फ्लैश है। बाद में आपको मिलता है फिंगरप्रिंट स्कैनर। ये फिंगरप्रिंट स्कैनर काफी तेज से काम करता है, तुरंत अनलॉक हो रहा है। Redmi Y2 फेस अनलॉक भी सपोर्ट करता है ताकि आप हर कंडीशन में दोनों फीचर्स का उपयोग कर सके। फोन का बैक साइड मेटल से बना हुआ है और इसमें यूनिबॉडी डिजाइन भी है। बैक बॉडी फ्रंट ग्लास से सेपरेट किया है। यूनिबॉडी डिजाइन के कारण बैक साइड पर एंटेनास स्पष्ट रूप से दिख देता है। हालांकि फोन की थिकनेस 8.1 mm है, फिर भी कर्व्ड एजेस के कारण ये स्लिम फील करता है। कुल मिलाकर फोन का डिजाइन बहुत अट्रैक्टिव है। Redmi Y2 में Android 8.1 Oreo OS में चल रहा है और ऊपर MIUI 9.5 स्किन है, जिसमें ऐप अनलॉक, फुल स्क्रीन जेस्चर्स जैसे अनेक फीचर्स है। यह है एक 3GB रैम वेरिएंट और बॉक्स के बाहर आपको 1.5GB रैम मिलेगा। 32GB स्टोरेज में आसपास 23GB इंटरनल स्टोरेज बाकी है। ये फोन Snapdragon 625 चिपसेट से चल रहा है और इसमें Adreno 506 GPU है। चलिए कैमरा को देखें। जो हम देखना चाहते हैं इस फोन में वो ड्यूल लेंस कैमरा का परफॉर्मेंस। सेकेंडरी कैमरा जो बैकग्राउंड को ब्लर करने में मदद करता है, कभी कभी अच्छी काम करता है और कभी कभी विफल हो जाता है। अब एक क्वालिटी bokeh पिक्चर खींचना है तो आप ध्यान से ऑब्जेक्ट को फोकस करके फोटो खींचना चाहिए। वीडियो के बारे में बात करें तो कैमरा में इलेक्ट्रॉनिक इमेज स्टेबलाइजेशन सपोर्ट है और परिणाम अच्छा है। इलेक्ट्रॉनिक इमेज स्टेबलाइजेशन ने वीडियो को स्टेबल रखने में मदद की। फ्रंट 16 मेगापिक्सल कैमरा जो बायर्स के लिए एक खास चीज है। 16 मेगापिक्सल फ्रंट कैमरा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और डेप्थ इफेक्ट सपोर्ट करता है। सामने एक LED फ्लैश है जो कम रोशनी में मदद होना चाहिए।
Redmi Y2 में 3080 mAh नॉन रिमूवेबल बैटरी है जो पिछले साल Redmi Y1 में भी सेम था। Redmi Y1 में केवल 5.5 इंच स्क्रीन है लेकिन Y2 में 6 इंच स्क्रीन है। Redmi Y1 से Y2 तक बैटरी में कोई सुधार नहीं है। हालांकि लोग स्मार्टफोन में अधिक बैटरी एक्सपेक्ट करते हैं लेकिन Xiaomi जैसा ब्रांड सुनाने में विफल रहते हैं। Redmi Y2 मॉडरेट यूसेज पर एक दिन के लिए ठीक होना चाहिए क्योंकि Snapdragon 625 चिपसेट बहुत पावर एफिशिएंट है। वैसे इस फोन में कोई फास्ट चार्ज और क्विक चार्ज सपोर्ट नहीं है। Redmi Y2 Antutu बेंचमार्क टेस्ट में 77,173 स्कोर करने में कामयाब रहा। चलिए फोन का लाउडस्पीकर टेस्ट करें। मेरे पास है Zenfone Max Pro M1 और राइट साइड में Redmi Y2 है। Zenfone Max Pro M1 लाउडनेस कॉन्टेक्स्ट में Redmi Y2 से बेहतर परफॉर्म करता है। Redmi Y2 एक बजट स्मार्टफोन है और देखने में Redmi Note 5 जैसा है। डिजाइन और परफॉर्मेंस वाइज Redmi Y2 सही है और सही से काम करता है क्योंकि इसमें 3GB रैम और Snapdragon 625 चिप्स है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन टैप कीजिए। फिलहाल इतना है। मैं हूं सतीश और धन्यवाद देखने के लिए।